हेलो एवरीवन, मैं सुषमा फ्लेवर बाय सुश में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं फिर लेकर आई हूँ एक नई इजी एंड डिलीशियस रेसिपी। लेकिन उससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आपको मेरे नए वीडियोस की जानकारी मिलती रहे। तो चलिए फिर हम शुरू करते हैं।